एक ऐसा रहस्यमय महल जहाँ से आती है घुंघरूओं की आवाज। महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में मेहकर शहर के उत्तर में एक 2 मंजिल पुराना घर है। स्थानीय लोगों का कहना है कि रात के समय इस महल में घुंघरूओं की आवाज सुनाई देती है। कई सालों पहले इस महल में कंचना नाम की एक बेहद खूबसूरत महिला की महफिल भरती थी। उसका नृत्य देखने के लिए दूर दूर से कई राजा और धनिक लोग आते थे। एक रात महफिल खत्म होने के बाद एक राजकुमार ने उससे लोनार के प्राचीन कमल देवी मंदिर में नंददीप देखने का अनुरोध किया। अहंकारवश कंचना ने जवाब दिया कि वहाँ जाने के बजाय यहाँ एक 7 मंजिल महल बनाकर वो दिया देखूंगी। इसके लिए उसने एक भव्य 7 मंजिला महल बनवाया। लेकिन एक दिन महल की खूबसूरती को 7वीं मंजिल से निहारते हुए उसकी मृत्यु हो गई। तभी से इस महल की हालत खराब है। कहा जाता है कि आज भी पूर्णिमा की रात वो इस महल के पास घूमती है और उसकी घुंघरूओं की ध्वनि दूर दूर तक सुनाई देती है।